हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपका क्रिएटिव कॉर्नर्स में। मेरा नाम है आदित्य। आज आपके लिए मैं एक ऐसी एप्लीकेशन लाया हूँ जिसके थ्रू आप बिना इंटरनेट कनेक्शन के अपने ट्रेन के बारे में इंफॉर्मेशन या फिर उसका रनिंग स्टेटस, पीएनआर स्टेटस वगैरह वगैरह सब जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। तो बिना देर के चलिए इस ऐप के बारे में शुरू करते हैं। एप्लीकेशन के डेमो के साथ साथ मैं आपको बताता जाऊँगा कि इसके क्या क्या फ़ीचर्स हैं। ठीक है, तो सबसे पहले इसके लिए हमें जाना पड़ेगा प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद हमको टाइप करना पड़ेगा एम ट्रेन। जैसे हम एम ट्रेन टाइप करेंगे तो जैसे मेरे में शो कर रहा है, बाकी आपका नहीं होता, तो ये एम ट्रेन आप ऐसे सर्च करेंगे तो इसमें आपको सेकंड नंबर पे मिलेगा ये ऑप्शन एम ट्रेन। जैसे मैंने तो पहले से इंस्टॉल कर रखी है अपने मोबाइल में, तो इसलिए मेरे में इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि अभी तक इससे 5000 यूज़र्स डाउनलोड कर चुके हैं। इसका बेस्ट फीचर जो है व्हाट्स न्यू में आप जैसे देखेंगे, ऑफलाइन इंडियन रेलवे टाइम टेबल, समर स्पेशल ट्रेन्स, पीएनआर स्टेटस, कैंसिल ट्रेन का स्टेटस वगैरह और भी बहुत सारे फीचर्स हैं इसमें। जैसे कि आप देखेंगे, आप इसमें जैसे कि अलार्म सेट कर सकते हैं। जिस स्टेशन पे आप उतरेंगे उस स्टेशन का पहले से अलार्म सेट होगा। आईआरसीटीसी रिलेटेड नई न्यूज़ की इन्फॉर्मेशन मिलेगी। आईआरसीटीसी रिलेटेड है सारे हेल्पलाइन की सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस एप्लीकेशन में मिलेगी। आईआरसीटीसी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन ये भी मिलेगी कि क्या पेनल्टी है, स्टेशन अलार्म बिफोर आपकी ट्रेन जो पहुंचेगी उससे पहले, आप ट्रेन अराइवल के पहले आपको अलार्म हो जाएगा। होटल्स के बारे में आपको जिस स्टेशन पे आप उतर रहे हैं या जिस स्टेशन पे आप अराइव कर रहे हैं वहाँ पे आपको होटल की इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी, उसका लोकेशन भी मिलेगा। पार्किंग चेकलिस्ट के बारे में भी मतलब पार्किंग चेकलिस्ट के बारे में भी आपको इसमें इन्फॉर्मेशन मिलेगी। चलिए ठीक है, फिर इसको हम अब शुरू करते हैं इस एप्लीकेशन को। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसकी बहुत ही अच्छी बढ़िया रेटिंग है, 4.8 की रेटिंग्स अभी इसकी चल रही है। तो अब इस एप्लीकेशन को ऑन करते हैं। ठीक है, अभी देखिए जैसे आप चेक कर पा रहे हैं इसमें आपको सारे ऑप्शन सबसे ऊपर ही दिए हुए हैं। जैसे कि कैंसिल ट्रेन, अगर आपको चेक करना है तो इस पर क्लिक करेंगे तो कैंसिल ट्रेन के लिए आपको जो भी ट्रेन का नंबर है वो सब अगर अपन डाल देते हैं तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिल जाएगी। ठीक है, इसके अलावा आपको अलार्म की भी इन्फॉर्मेशन मिल रही है। आप जैसे अभी तो जैसे मैंने इसमें ये पीएनआर नंबर सेट नहीं किया है, ये जो आपको अलार्म की इन्फॉर्मेशन है आपको पीएनआर जैसे ही आप सर्च करेंगे इसमें आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। जैसे आपको कोई ट्रेन चेक करनी है, जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ मुंबई सीएसटी से अपन इसमें डाल देते हैं पुणे। ठीक है, अब इसमें सीट अवेलेबिलिटी पे अपन चेक करेंगे। पहले फाइंडिंग ट्रेन करेंगे। अब जैसे देखेंगे, आप जैसे ही चेक करेंगे तो आज है 13 मई में इसने सारी ट्रेन्स की इन्फॉर्मेशन दे दी। वाशी से पुणे के लिए जो ट्रेन है और मुंबई सीएसटी से पुणे के लिए जो ट्रेन है, इसमें आपको ये भी दिख रहा है, इसका फेयर चार्जेस भी देख रहे हैं। जैसे आप इसमें ये तो खैर लोकल ट्रेन्स है तो इसमें कोई इशू नहीं है, बाकी आप जैसे देख पा रहे हैं। तो अब जैसे अपन इसमें 14 में देखते हैं। 14 में जैसे आप देख रहे होंगे इसमें ट्रेन्स जो हैं इसमें अवेलेबिलिटी जिसमें है, ये जैसे 145 स्लीपर, ये ट्रेन नंबर है LTT VSKP एक्सप्रेस। इस पर जैसे क्लिक करेंगे स्लीपर पे तो ये स्लीपर का क्या फेयर है, क्या जानकारी है, इसके बारे में हम जानकारी ले सकते हैं। यहाँ से हम इसका रनिंग स्टेटस, टाइम टेबल हम देख सकते हैं, उसके बाद रनिंग स्टेटस भी हम इसका देख सकते हैं। उसके अलावा हम इसमें कोच पोजीशंस भी देख सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये सारी कोच पोजीशंस वगैरह भी आएंगी इसमें। एड्स अगर इसमें आपको शो होते हैं तो बस एड्स के लिए आपको एक बार बैक बटन दबाना पड़ेगा, कोई इशू नहीं होगा इसमें। ठीक है, तो इस तरह से ये पूरी की पूरी एप्लीकेशन काम करती है। होप रिव्यू आपको ये वीडियो पसंद आया होगा सभी लोगों को। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और ये ऐप आपके लिए यूज़फुल है तो ज़रूर इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं यूट्यूब पे नया हूँ तो मुझे आप सभी व्यूअर्स का सपोर्ट चाहिए। ऐसे आगे भी मैं और नए वीडियोस आपके लिए यूज़फुल ऐप्स वगैरह सारी चीज़ें मैं आपके लिए लाता रहूँगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।